काफ़ी किस्म की चिड़ियाँ हैं। देखो इधर वकास है 12,000 का जोड़ा है माशाल्लाह ए ना दो जोड़ा हाँ, ये दो जोड़ा है। 12,000 का जबरदस्त कितनी लव बर्ड अच्छा है बड़ा ज़बरदस्त लगता है खूबसूरत लगता है चौधरी साहब ने देखो पूरा डेरा बहाया है चौधरी साहब जेडे ना आम बंदे नहीं है चौधरी साहब ने मोर शोर भी रख लेने लो जी चौधरी साहब जेडे ना सानू मोर शोर वहाणगे अपने चौधरी साहब ने डेरा जेड़ा है ना पूरा बहाया है वाह जी वाह चौधरी साहब वेखो शौक का जेड़ा ना मुल कोई नहीं क्या बात माशाल्लाह है वेखो ओए होए कितना खूबसूरत है माशाल्लाह क्या बात है जी माशाल्लाह चौधरी साहब जी देखो ना पूरी देखभाल भी कर देने लो जी आज बल्लू खान इंजॉय कर रहे हैं असल थले लोरीकीट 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 लो जी लोरीकीट तुहानू जेड़ा ना कलोना करके विखा रहा है बल्लू ये बल्ली है ओ बल्लू बैठा है ओ अंडे कैल्शियम ਇਹਦਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਇਹ ਜੋੜੀ ਲਵ ਬਰਡ ਰੈਡ ਆਈਲੈਂਡ ਬੀਨੋ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਸਵੀਟੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਘਰ ਦਾ ਹੋਇਆ ਵਾਲਾ ਇਹ ਸਵੀਟੀ ਹਾਂ ਫੋਟੋ ਕਰੋ ਬੱਚੇ अच्छा बच्चे भी नहीं माशाल्लाह ज़बरदस्त जब इसे कलर था कि और वाइट है सही एक महीने का बच्चा अच्छा अच्छा किहड़ी नस्ल है ब्लैक मूव ते ब्लू और ग्रीन अंडे दिते जबरदस्त होरा भी दिते ने उधर सारे बच्चे भी दिते हुए ने ना बच्चा ठीक है इना ना ओ चला गया वो बच्चा भी तो एक ही है दो ने दो इधर भी बच्चे सच्चे आ रहे सारे सही चलो ठीक है उन्होंने भी है वो जो बाहर निकले सारे बच्चे ने ओ शर्मा गया है लव बर्ड अच्छा है बड़ा ज़बरदस्त लगता है खूबसूरत लगता है चौधरी साहब बली सामने पड़ा नहीं ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰੇਗੀ हाँ खुश है पूरा चलो ठीक है भी है एक बच्चा दिखाओ वाइट जावा दा ओ देखो ये किहड़ी नस्ल है जावा फिंच जावा फिंच वाह फ्लाइंग तो मुराद उड़ना खत्म हो जाए ये वाल हैं जिन्हें सिल्क नहीं होते हाँ हाँ वो भी बनाओ थोड़ा यार आया जी बल्लू बल्लू आया भाई बल्लू काटी तो नहीं करेगा करेगा नहीं करता मेरा नाम है डराओ ना जान लग से बहुत सही नहीं पोला यार तो फिर बोला यार ओ यार इस तरह है ओए काटी करता है वो पहचानता है ना अपने मालिक ने बली बाला चलो देखो ना तुहानू ने काटी नहीं की थी मैंने पार्टी करके चलो ठीक लो जी चौधरी साहब ने ए ने कॉकटेल ने माशाल्लाह ए लव बर्ड ने ना रखे हुए ठीक है तो ऊपर भी परिंदे रखे हुए ने चौधरी साहब पूरे शौकीन ही चौधरी साहब जेडे ना पूरे शौकीन ने लोरीकीट क्या बात इंजॉय कर रहे खुश है इस टाइम
बच्चे जितने नहीं बड़े ना छोटे छोटे इधर आओ अंदर ले चले जाओ ओए ओए माशाल्लाह जबरदस्त है देखो यार खलो ने बना जबरदस्त गोल्डन पीछे जबरदस्त ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀਆਂ नहीं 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 ये टेम नहीं ना ऐसे नहीं आगे हो थोड़ा निकल नहीं है ਇਹ ਰੰਗ ਬਰੰਗੀਆਂ ਚਿੜੀਆਂ ਨੇ ਕੀ ਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜ਼ੈਬਰਾ ਜ਼ੈਬਰਾ ਤੇ ਜਾਵਾ ਫਿੰਚੀਜ਼ ਕਨੇਰੀ ਕਨੇਰੀ ਹੈ ਲਾਈਟ ਸਹੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਬਲੈਕ ਨਨ ਵੀ ਹੈ ਬਲੈਕ ਨਨ ਜ਼ੈਬਰਾ ਕਾਫੀ ਕਿਸਮ ਕੀ ਚਿੜੀਆਂ ਹੈ ਹੈ ਵੇਖੋ ਇਧਰ ਵਿਕਾਸ ਹੈ 12000 ਦਾ ਜੋੜਾ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਦੋ ਜੋੜਾ ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜੋੜਾ ਹੈ 12000 ਦਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਜਿਹੀ ਚਿੜੀਆਂ ਨੇ ਤੇ 12000 ਦਾ ਜੋੜਾ ਤੇ ਲੱਗਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦਾ ਹਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਨਾ ਕੀ ਇਹਦਾ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਘਰ ਵੀ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ